हेलो गाइस, मेरे प्यारे साथियों। हम आपसे कुछ एग्रीकल्चर के महत्वपूर्ण प्रश्नों के ऊपर चर्चा करने जा रहे हैं। वो पहला क्वेश्चन है, मृदा अपरदन से आप क्या समझते हैं, इसके मुख्य कारण एवं प्रकार। पहली हेडिंग है, मृदा अपरदन की परिभाषा। मृदा अपरदन वह प्रक्रिया है जिसमें जल, वायु अथवा अन्य प्राकृतिक कारकों द्वारा भूमि की उपजाऊ ऊपरी परत टॉप सोइल का एक स्थान से दूसरे स्थान पर हट जाना या बह जाना मृदा अपरदन कहलाता है। इससे भूमि की उर्वरता एवं उत्पादकता कम हो सकती है। मृदा अपरदन के मुख्य कारण वनों की कटाई, पेड़ों के अभाव में मिट्टी ढीली हो जाती है, अत्यधिक चराई, पशुओं द्वारा घास नष्ट होने से मिट्टी खुली रह जाती है। नंबर 3 है, तीव्र वर्षा। तेज वर्षा और पानी मिट्टी को बहा ले जाता है। नंबर 4, तेज हवाएं। शुष्क क्षेत्रों में हवा मिट्टी के कणों को उड़ा ले जाती है। अनुचित कृषि पद्धतियाँ, ढाल की दिशा में जुताई एवं फसल चक्र का अभाव, खनन एवं निर्माण कार्य भूमि की सतह को क्षति पहुँचाते हैं। जल संख्या वृद्धि, भूमि पर दबाव बढ़ने से अपरदन बढ़ता है। मृदा अपरदन के प्रकार। नंबर 1, जल अपरदन, वाटर इरोजन। सीट अपरदन, सीट इरोजन, मिट्टी की पतली परत समान रूप से बह जाती है। रिल अपरदन, पानी के बहाव से छोटी छोटी नालियाँ बनती हैं। गली अपरदन, नालियाँ बड़ी होकर गहरी खाइयों का रूप ले लेती हैं। तटीय अपरदन, नदियों के किनारों की मिट्टी कट जाती है। वायु अपरदन, शुष्क एवं अर्ध शुष्क क्षेत्रों में तेज हवाओं द्वारा मिट्टी के कण उड़ जाते हैं। गुरुत्वीय अपरदन, गुरुत्वाकर्षण के कारण मिट्टी एवं चट्टानों का ढाल की ओर खिसकना। मृदा अपरदन के दुष्प्रभाव। मिट्टी की उर्वरता में कमी, फसल उत्पादन में गिरावट, जलाशयों में गाद जमना और बाढ़ एवं सूखे की समस्या बढ़ना। दूसरा क्वेश्चन है, जल संग्रहण, वाटर हार्वेस्टिंग से आप क्या समझते हैं। जल संग्रहण तकनीकों के प्रकार। जल संग्रहण की परिभाषा, वर्षा जल अथवा सतही बहाव के जल को एकत्रित करके भविष्य में उपयोग हेतु सुरक्षित रखने की प्रक्रिया को जल संग्रहण कहते हैं। जल संग्रहण का महत्व। भूजल स्तर में वृद्धि, सिंचाई हेतु जल उपलब्ध, पेयजल की व्यवस्था, सूखे की समस्या में कमी, मृदा संरक्षण में सहायता। दूसरी हेडिंग, जल संग्रहण तकनीकों के प्रकार। नंबर 1 है, रूफटॉप रेन वाटर हार्वेस्टिंग, भवनों की छतों पर गिरने वाले वर्षा जल को पाइपों द्वारा टैंकों या भूजल पुनः भरण संरचनाओं में संग्रहित किया जाता है। सतही जल का संग्रहण, वर्षा के बहते हुए जल को तालाबों, झीलों एवं जलाशयों में एकत्रित किया जाता है। फार्म पॉन्ड, खेतों में छोटे तालाब बनाकर वर्षा जल का संग्रह किया जाता है। सिंचाई एवं मत्स्य पालन में उपयोगी। चेक डैम, छोटी नदियों एवं नालों पर अवरोध बनाकर जल को रोकना। परकोलेशन टैंक, जल को रोककर धीरे धीरे भूमि में रिसने दिया जाता है, जिससे भूजल स्तर बढ़ता है।
कंटूर बडिंग, ढलानदार भूमि पर समोच्च रेखाओं के अनुसार मेड़ बनाकर जल को रोका जाता है। सिंचाई टिप, सिंचाई पिट एवं रिचार्ज वेल, वर्षा जल को सीधे भूमिगत जलभृत तक पहुँचाने की व्यवस्था। जल संग्रहण के लाभ, जल संरक्षण, सिंचाई सुविधा, भूजल पुनर्भरण, सूखा प्रबंधन, कृषि उत्पादन में वृद्धि। वाटरशेड की परिभाषा एवं वाटरशेड सिद्धांत के प्रबंधन के सिद्धांत। वाटरशेड की परिभाषा वह प्राकृतिक भौगोलिक क्षेत्र जहाँ गिरने वाला समस्त वर्षा जल एक ही निकास बिंदु, नदी, नाले या जलाशय की ओर प्रवाहित होता है, उसे वाटरशेड जलगमन क्षेत्र कहते हैं। वाटरशेड प्रबंधन, वाटरशेड मैनेजमेंट, जल, मृदा एवं वनस्पति संसाधनों का वैज्ञानिक एवं समन्वित प्रबंधन कर उनकी उपलब्धता बढ़ाने तथा संरक्षण करने की प्रक्रिया को वाटरशेड प्रबंधन कहते हैं। वाटरशेड प्रबंधन के प्रमुख सिद्धांत: भूमि उपयोग क्षमता के अनुसार उपयोग, भूमि का उपयोग उसकी क्षमता एवं उपयुक्तता के अनुसार किया जाए। मृदा एवं जल संरक्षण, मृदा अपरदन को रोकना तथा वर्षा जल का संरक्षण करना। वर्षा जल का अधिकतम उपयोग, वर्षा जल को रोककर भूजल पुनर्भरण बढ़ाना। ऊपरी भाग से निचले भाग तक उपचार, जलागमन क्षेत्र का विकास ऊंचाई वाले भाग से प्रारंभ करना। वन एवं चरगाह विकास, वनस्पति आवरण बढ़कर अपरदन कम करना। जन सहभागिता, स्थानीय लोगों की भागीदारी सुनिश्चित करना। सतत विकास, संसाधनों का ऐसा उपयोग जिससे भविष्य की पीढ़ियों भी लाभान्वित हों। समेकित दृष्टिकोण, जल, मृदा, जल, वनस्पति एवं मानव संसाधनों का संयुक्त प्रबंधन। भूजल पुनर्भरण, जल संरक्षण संरचनाओं द्वारा भूजल स्तर बढ़ाना। कृषि उत्पादकता में वृद्धि, उन्नत कृषि तकनीकों एवं जल प्रबंधन द्वारा उत्पादन बढ़ाना। वाटरशेड प्रबंधन के लाभ, मृदा अपरदन में कमी, भूजल स्तर में वृद्धि, सिंचाई सुविधाओं का उपयोग, कृषि उत्पादन में वृद्धि, पर्यावरण संरक्षण और ग्रामीण रोजगार एवं आय में वृद्धि। थैंक्स दोस्तों, ये हमारे कुछ एग्रीकल्चर के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे। आगे मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।